हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। हेलो हेलो मैम, मैम, गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, हाउ आर यू ऑल? गुड मॉर्निंग। वी आर फाइन मैम एंड डॉट अबाउट यू। वी आर फाइन मैम एंड डॉट अबाउट यू। आई एम आल्सो फाइन बेटा, थैंक यू एंड आई वेलकम यू इन दिस सेशन। स्टूडेंट्स, टुडे वी विल डिस्कस ग्रामर जंक्शन पार्ट फ्रॉम चैप्टर नंबर 4th एंड इन दिस टॉपिक वी विल नो अबाउट दैट ट्रांजिटिव वर्ब एंड इन ट्रांजिटिव वर्ब। ओके, आज के ग्रामर जंक्शन और ग्रामर जंक्शन में हमारी टॉपिक है ट्रांजिटिव एंड इन ट्रांजिटिव वर्ब। ओके, यस मैम। आई थिंक आपको पहले से पता है ट्रांजिटिव एंड इन ट्रांजिटिव वर्ब के बारे में। यस मैम, यस मैम। ओके, अभी से एक बात बोलूं अबाउट ट्रांजिटिव एंड इन ट्रांजिटिव वर्ब। मैम, इन ट्रांजिटिव वर्ब आर सच वर्ब दैट हैव no object, but intransitive verbs are such verbs which have object, one or more than one. Okay, Prachi, what do you know about transitive verb? Prachi, what do you know about transitive verb? Man, transitive verb are those verbs that have. Okay, Khushi, you tell. Kushi, what do you know about transitive verb? Nahi pata. Ratnesh, you tell. Ma'am, transitive verb are those verbs that has objects. And intransitive verb? Ma'am, intransitive verbs are those objects that doesn't have object. Okay. So let's see from the book. Transitive verbs are such type of words which have objects, one or more objects, hai na? And intransitive verbs are such verbs that haven't any objects. Okay? Object. Yes, ma'am. So first of all, we will know about the line of the story, line of the poem. Look carefully. Please give me a ride on your back. Perhaps on the whole, it might bring me luck and would probably give me the rheumatics like a kangaroo. Look at the words in bold. Please give me a ride. Please give me a ride. And the next sentence, bring me luck. Last sentence, give me the rheumatics. So, yahan pe dekha aapne, what is the main word? Please give me a ride. What is the main verb in this sentence? Prachi? Come, give me. Give. Only give. Meaning, me to object ho gaya. Do, mujhe. Matlab kya? Pahle aapka do. Matlab give is verb. Me is object. Okay. Next. Bring me luck. Bring is verb. है ना? Yes, ma'am. Give me the rheumatics. Give is verb. So verb can be either transitive or intransitive. Intransitive. देखें तो verb जो है वो transitive verb हो सकते हैं, intransitive verb हो सकते हैं. And intransitive verbs are those that do not take objects. Intransitive verbs ऐसे verbs होते हैं जिसमें objects नहीं होते. They come without object. Okay, for example, he left, Komal slept, Alka wrote, Ratnesh went. So, yahan pe dekhenge, there is a verb without object. Hai na? Bina object ke jo verb hote hai, wo intransitive verb hote hai. Yes. So, mujhe aa gaya sabhi ko, very easy. The ship sank. Yes, ma'am. The dog bark, the book that was on the table fell down. Transitive verb. अभी हम देखेंगे transitive verb में. Transitive verbs take objects. Transitive verbs are such type of verb which take objects. And there are two types of transitive verb. Transitive verb भी two types के होते हैं. Mono transitive and Di-transitive. Okay? Mono-transitive, yes, and di-transitive.
मोनो मीन्स होता है वन, ओके, मोनो मीन्स वन एंड डाई मीन्स मोर. सो मोनो ट्रांजिटिव वर्ब में वन ऑब्जेक्ट होते हैं, देयर शुड ओनली वन ऑब्जेक्ट इन मोनो ट्रांजिटिव वर्ब. एंड डाई ट्रांजिटिव वर्ब टेक्स मोर देन वन ऑब्जेक्ट. ओके, समझ में आ रहा है? Yes. So look example, the cat chased the rat. Tell which type of verb is it? The cat chased the rat. Ma'am, monotransitive verb. Monotransitive verb because there is only one object. One object. Means cat ne pichha kiya rat ka, kiska? Only rat. Means rat is only object in this sentence. Okay. Yes, ma'am. Next, the fat man ate the burger. Khushi, you tell on the mic which type of verb in this sentence? The fat man ate the burger. On the mic. Tell, beta, Khushi. Monotransitive. Okay, Komal, what do you know? अच्छा, where is the object in this sentence? The fat man ate the burger. Where is the object in this sentence? इसमें object कहाँ पे है? गौरव, you tell बेटा, mic अपना off रखेंगे, आवाज आपके आसपास से नहीं आनी चाहिए. गौरव on the mic. Monotransitive. Where is the object in this sentence? I'm asking. In the burger. Burger. Okay. Next, the thief entered the house and stole the diamonds. Mushkan, you tell which type of verb in this sentence? Mushkan, on the mic. मैम डाइट्रांजिटिव. डाइट्रांजिटिव. अभिषेक, व्हाट डू यू थिंक? मैम मोनोट्रांजिटिव. मोनोट्रांजिटिव. यहाँ पे सेंटेंसेस टू है, ऑब्जेक्ट एक साथ ही दो नहीं आए हुए. बेटा लुक केयरफुली, देखिए द फर्स्ट सेंटेंस इज द थीफ इंटर्ड द हाउस, इट इज द फर्स्ट सेंटेंस. एंड सेकेंड सेंटेंस है दिस थीफ स्टोल द डायमंड. मीन्स यहाँ अलग अलग वर्क दिखाया गया है, ऑब्जेक्ट भी ऑब्जेक्ट एक साथ दो नहीं यूज हुए हैं. ओके, पहले पहले वर्ग का ऑब्जेक्ट क्या है? द हाउस. द थीफ इंटर्ड द हाउस. थीफ प्रवेश करता है, कहां पे प्रवेश किया? वो हाउस में. एंड सेकेंड वर्ब यहाँ पे क्या है? स्टोल. उसने चुराया. क्या चुराया? डायमंड. डायमंड. तो यहाँ पे भी आपका मोनो ट्रांजिटिव है, नॉट डाई ट्रांजिटिव. ओके, सभी को ट्रांजिटिव एंड मोनो ट्रांजिटिव. सॉरी, ट्रांजिटिव वर्ब के टू टाइप्स, मोनो ट्रांजिटिव एंड डाई ट्रांजिटिव वर्ब. क्लियर? डाई ट्रांजिटिव वर्ब्स टेक टू ऑब्जेक्ट्स. देखिए, इन द लाइंस ऑफ द पोयम द वर्ब गिव एंड ब्रिंग हैव टू ऑब्जेक्ट्स. पोयम की अगर हम लाइन देखें तो यहाँ पे अक्सर आप देखेंगे कि यहाँ पे टू ऑब्जेक्ट्स यूज किया गया है ना. चलिए हम टेबल से देख लेते हैं. वर्ब ऑब्जेक्ट वन, ऑब्जेक्ट टू. गिव मी अ राइड, मतलब फर्स्ट ऑब्जेक्ट मी, मुझे दो. एंड सेकेंड अ राइड, मतलब मुझे राइड पर ले चलो, है ना. सो फर्स्ट ऑब्जेक्ट यहाँ पे मी है एंड सेकेंड ऑब्जेक्ट अ राइड. एक साथ ही यहाँ पे दो ऑब्जेक्ट यूज है, सो इट इज डाई ट्रांजिटिव. Yes, ma'am. Next, bring me luck. Bring me object one, luck object two. Give me the rheumatics. Me object one, the rheumatics object two. Look at the more examples. Here are some more examples. Ron gave me a book for my birthday. Ron gave me. Me denotes the object one.
एंड बुक डिनोट्स ऑब्जेक्ट टू, मतलब उसने दिया किसे, मुझे क्या दिया, बुक. सो ऑब्जेक्ट मीन्स, अब आप इसको डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट भी कह सकते हैं. आपको मैंने लास्ट क्लास में पढ़ाया था ना ग्रामर में, है ना? डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट. सो डायरेक्ट इसमें क्या, उसने मुझे दिया, मी डायरेक्ट होगा, बुक इनडायरेक्ट. ओके, सो यहाँ पे ऑब्जेक्ट वन मी, ऑब्जेक्ट टू बुक. कुड यू पास मी द साल्ट, पास वर्ब मी ऑब्जेक्ट वन एंड साल्ट ऑब्जेक्ट टू. क्लियर? ऐसे ही हर मदर वेक्ड हर आ केक, उसकी माँ ने उसके लिए केक बनाया. वर्ब बेक्ड हर ऑब्जेक्ट वन, केक ऑब्जेक्ट टू. क्लियर? यस मैम. अब कभी कभी क्या होता है, वन ऑफ द ऑब्जेक्ट्स मे बी ज्वाइन यूजिंग फॉर और टू. कभी कभी हम ऑब्जेक्ट्स को ज्वाइन करने के लिए फॉर या टू का भी यूज करते हैं. एग्जाम्पल देते हैं, We booked two tickets for ourselves. अब देखिए, here are also आपका कौन सा transitive है, die transitive verb है, because here are two objects. First आपका क्या है अलका, what is the first object in this sentence? Two tickets. And second object? Ourselves. Ourselves. अब देखिए, टू ऑब्जेक्ट को यहाँ पे ज्वाइन किया गया यूजिंग द वर्ड फॉर, है ना? हमने बुक किया टू टिकट हमारे लिए. ओके, नेक्स्ट, कैन यू फाइंड अ मेड फॉर मी? अखिलेंद्र ऑन द माइक बेटा. अखिलेंद्र, टेल मी व्हाट इज द फर्स्ट ऑब्जेक्ट इन दिस सेंटेंस. अखिलेंद्र टेल, what is the first object in this sentence? Can you find a maid for me? Maid है, maid. First object यहाँ पे maid है, and second object me. Me. Look at the next sentence. He threw the ball to me. He threw the ball to me. उसने फेंका बॉल मेरे लिए. थ्रू इज वर्ब, बॉल ऑब्जेक्ट वन, मी ऑब्जेक्ट टू. क्लियर? यस मैम. इसी सेंटेंस कैन आल्सो बी रिटन विदाउट यूजिंग फॉर और टू. इसी सेंटेंस को हम बिना फॉर एंड टू के भी लिख सकते हैं. जैसे वी बुक्ड आवर सेल्फ टू टिकेट्स, बट रिमेम्बर देर आर टू ऑब्जेक्ट्स, ऑब्जेक्ट टू रहेंगे. बट हम जब फॉर एंड टू का यूज करते कर रहे थे जोड़ने के लिए, ज्वाइन करने के लिए, इसका हम यूज ना करके भी हम सेंटेंस राइट कर सकते हैं. वी कैन राइट द सेंटेंस आल्सो. ओके, यस मैम. तो आई थिंक सभी को ट्रांजिटिव इन ट्रांजिटिव में आपका मोनो ट्रांजिटिव एंड डाई ट्रांजिटिव समझ में आ गया. क्लियर? वेरी इजी टॉपिक. Okay, notable point. If you are confused as to whether a verb has one or two objects in a sentence, try to write them as phone in the above sentence. If you can, they are double objects verb. मतलब आप इस तरीके से अलग अलग पार्ट में डिवाइड करके आप देख सकते हैं अगर आपको कंफ्यूज हो कि यहाँ पे कितने ऑब्जेक्ट्स हैं, तो ये चेक करने के लिए. ओके, यस मैम. नाउ इट इज द टर्न ऑफ एक्सरसाइजेस. Take the sentences that have double objects verb. Sentence number one, the teacher left early. अब जिसे हम पूछेंगे वो बताएगा. First I want to ask from Akriti. Akriti, tell. Yes ma'am. Which type of, आपको करना क्या है? Tick the sentences that have double object. आपको ऐसे sentences को tick करना है जहाँ पे double objects हो, जहाँ पे कह सकते हैं die transitive verb हो. ओके, डबल डबल ऑब्जेक्ट्स मींस, अगर सेंटेंस में डबल ऑब्जेक्ट्स हो तो इसका मींस क्या हुआ? इट इज श्रेया. डाई ट्रांजिटिव वर्ब. ओके, चलिए आकृति टेल, लुक एट द फर्स्ट सेंटेंस. द टीचर लेफ्ट अर्ली.
मैम अर्ली। आपको ये बताना है क्या यहाँ पे डबल ऑब्जेक्ट्स है या नहीं? If yes, so you can say yes. If no, you can say no. Yes, ma'am. Double object. Okay, okay, beta. Tell me what are the double objects in this sentence? Ma'am, left and early. Okay, left bhi hai, early bhi hai. So, what is the verb in this sentence? Ma'am, teacher. Okay, what is the subject in this sentence? हाँ बेटा, व्हाट इज द सब्जेक्ट इन दिस सेंटेंस? टीचर वर्ब है, लेफ्ट अर्ली यहाँ पे डबल ऑब्जेक्ट्स है, तो यहाँ पे सब्जेक्ट क्या होगा? मैम टीचर सब्जेक्ट है। टीचर सब्जेक्ट है एंड वर्ब? मैम वर्ब है लेफ्ट। ओके, एंड क्या यहाँ पे डबल ऑब्जेक्ट्स है? नो मैम। ओके, व्हाट इज द ऑब्जेक्ट इन दिस सेंटेंस? व्हिच वर्ड इज ऑब्जेक्ट? अर्ली। अब सही बोला आपने। ओके, टीचर इज सब्जेक्ट, लेफ्ट इज वर्ब एंड हियर इज ओनली वन ऑब्जेक्ट अर्ली। तो ये तो डबल ऑब्जेक्ट नहीं होगा, है ना? डाई ट्रांसिटिव नहीं होगा, सो हमें इसे क्रॉस करना है। ओके, समझ में आया? यस मैम। बी, वी वेंट टू द जू। अखिलेंद्र, यू टेल ऑन द माइक, tell, is there double object verb? Is this sentence is ditransitive verb? We went to the zoo. Akhilendra, I am asking to you, hurry up beta, sabhi ko bolna hai. Ma'am, par A wala B. What beta? B wala, B. B. Ma'am, to the zoo. और बेटा आपको बस यही बताना है कि क्या यहाँ पे डबल ऑब्जेक्ट्स हैं? दजू। उत्कर्ष? नो मैम। नो। ओके, व्हाट इज द ऑब्जेक्ट? व्हिच वर्ड इज द ऑब्जेक्ट? उत्कर्ष, मैम टू। टू, टी ओ टू यहाँ पे ऑब्जेक्ट है। ओके, आदर्श? मैम जू। जू, यस, यहाँ पे जू ऑब्जेक्ट है। क्यों अभिषेक? यस मैम। एंड टू जो है, टू को हम ज्वाइन करने के लिए, वैन मीन्स वर्ब को ऑब्जेक्ट से ज्वाइन करने के लिए यहाँ पे हमने टू यूज किया है। टू कोई यहाँ पे ऑब्जेक्ट नहीं है। वी वेंट टू द जू, हम गए कहाँ पर? गए जू में। So it also monotransitive verb, तो इसको भी हमें क्रॉस करना है। ओके, लुक एट द नेक्स्ट सेंटेंस। प्लीज पोर मी अ ड्रिंक। प्लीज पोर मी अ ड्रिंक। मुस्कान बताएंगे इसे। मुस्कान, टेल ऑन द माइक, प्लीज मैम ड्रिंक। इसमें मी एंड ड्रिंक डाई ट्रांजिटिव वर्ब। ओके गौरव, व्हाट डू थिंक? मैम डाई ट्रांजिटिव वर्ड। व्हाट, विच वर्ड्स आर ऑब्जेक्ट्स इन दिस सेंटेंस? मैम मी एंड ड्रिंक। मी एंड ड्रिंक। ओके आदर्श, व्हाट डू थिंक? मी एंड ड्रिंक। मी एंड ड्रिंक, वेरी गुड। यहाँ पे मेन वर्ब क्या होगा? पोर, उड़ेलना, मतलब पोर कह सकते हैं, उड़ेलने के लिए हम पॉर यूज करते हैं। ओके, सो हमें यहाँ पे टिक करना है। लुक एट द नेक्स्ट सेंटेंस। वी वेंट टू द मार्केट। वी वेंट टू द मार्केट। अभी बताएंगे अभिषेक, तो बताइए ले अभिषेक। चले ठीक है अभिषेक, यू टेल। मैम ओनली वन ऑब्जेक्ट। विच वर्ड इज मार्केट? विच वर्ड इज ऑब्जेक्ट? मार्केट। ओके यस, इट इज मोनो ट्रांसिटिव। सो आई थिंक आगे वाली सारी चीजें आप कर लेंगे, वेरी इजी फॉर यू ऑल, है ना? हमने फोर डिस्कस कर लिया, बाकी आप लोग करिएगा। इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम यू कैन आस्क टू मी। ओके, यस मैम। यस मैम।
बेटा लास्ट सेशन में आप सभी ने होमवर्क नहीं किया था, राइटिंग जंक्शन वाला मैंने रिमाइंडर आप लोग को डाला था, आप लोग होमवर्क क्यों नहीं किए थे बेटा? आपने रिमाइंडर देखा था सभी लोगों ने, जिसका जिसका नेम हाइलाइटेड था? यस मैम। होमवर्क उन्होंने किया या नहीं आज? अभी आफ्टर दिस सेशन में चेक करती हूँ। यू ऑल नीड टू कम्प्लीट ऑल द वर्क रेगुलरली, ओके? आप लोग वर्क नहीं करेंगे तो फिर पढ़ने का क्या मतलब? अगर कोई टॉपिक समझ में नहीं आते सो यू कैन आस्क टू मी अगेन एंड अगेन, मैं बताऊंगी, आई एम रेडी टू टेल यू सेम द टॉपिक्स, बट यू नीड टू कम्प्लीट योर वर्क। चलिए ठीक है, इस साइड नंबर टू देख लेते हैं। सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन यूजिंग द हिंट गिवन इन द ब्रैकेट्स। हिंट के अकॉर्डिंग हमको यहाँ पे चूज करना है ऑब्जेक्ट्स। वी रिटर्न अब ब्रैकेट में क्या है, डाई ट्रांजिटिव। वी हैव टू फिल द वर्ड हियर दैट इज डाई ट्रांजिटिव, ओके? सो फाइंड द करेक्ट आंसर फ्रॉम द ऑप्शंस। अनुराग, वी रिटर्न द बुक टू द सेलर, द बुक्स, नो ऑब्जेक्ट्स। अनुराग, आई एम आस्किंग टू यू, आई थिंक अनुराग क्या नेटवर्क नहीं है उसकी, उसका वीडियो भी पॉज है। अलका, द बुक टू द सेलर, द बुक टू द सेलर। कोमल, यू टेल मैम, द बुक्स टू द सेलर, द बुक्स टू द सेलर, वेरी गुड। यहाँ पे विच वर्ड इज द ऑब्जेक्ट? अभिषेक, यस मैम, यू टेल व्हाट इज द करेक्ट ऑप्शन? मैम बी का, या ए? ए मैम, द बुक टू द सेलर। द बुक टू द सेलर, विच वर्ड और ऑब्जेक्ट्स? मैम, द बुक इज द फर्स्ट ऑब्जेक्ट एंड द सेलर इज द सेकंड ऑब्जेक्ट। वेरी गुड, द बुक इज फर्स्ट ऑब्जेक्ट एंड द सेलर इज सेकंड ऑब्जेक्ट। बेटा अखिलेंद्र, समझ में आ रहा है टॉपिक? अखिलेंद्र ऑन द माइक, बेटा आप माइक ऑफ करके आप बोल रहे हैं, माइक ऑन करके बोलते हैं, ओके? नेक्स्ट देखते हैं हम, इस साइज नंबर बी। वी बेग्ड, नाउ यू हैव टू फिल द वर्ड हियर दैट इज मोनो ट्रांजिटिव। आपको यहाँ पे मोनो ट्रांजिटिव वर्ड फिलअप करना है एंड चूज द ऑप्शन फ्रॉम द हिंट्स। आवर सेल्स अ केक, अ केक, नो ऑब्जेक्ट। रत्नेश, यू टेल मैम, अ केक, वी बेक्ड अ केक। आकृति, व्हाट डू यू थिंक? मैम, अ केक, अ केक। मुस्कान, मैम, अ केक, यस, अ केक। मोनो ट्रांजिटिव में आपका यहाँ पे अ केक होगा, यस, गुड। आई थिंक वेरी इजी, इसको कर लेंगे सभी, है ना? एक्सरसाइज नंबर थ्री देख लेते हैं। हियर आर सम सेंटेंसेस विद डबल ऑब्जेक्ट वर्ब। हियर आर सम सेंटेंसेस विद डबल ऑब्जेक्ट वर्ब, कंप्लीट देम यूजिंग द हिंट्स गिवन इन ब्रैकेट्स, ठीक है? द एक्साइटेड चिल्ड्रन शोड। अब यहाँ पे आपको डबल ऑब्जेक्ट फिलअप करना है, क्या हो सकता है? कंप्लीट करिए इस पे। यस अभिषेक, टेल। And the excited children showed the artwork to their teacher. The excited children showed the artwork to their teacher. Okay, good. Shreya? And they showed their artwork. Okay. Next sentence. The maid prepared. The maid prepared. Alka, on the mic, beta, video ke off kar rakha Alka and Anurag. Yes, Prachi, tell. Ma'am, the maid prepared dinner for the family. Yes, very good. The maid prepared dinner for the family. Muskan?
Ma'am, the maid prepared dinner for the family. Yes. Look at the next sentence. They bought some flowers, friend. They bought some flowers, friend. And Gauro, you tell. Gauro. Ma'am, they bought some flowers to for his friend. What? They bought some flowers to? For his friends. For his friend. Okay. Yes. Utkarsh, you tell. On the mic, Utkarsh. The duck. The duck नहीं है, Deb यहाँ पे noun है. Deb got duck. Very easy, आप इतना समझ के नहीं बोल पा रहे हैं. Yes, Adarsh, tell. Man, that Deb brought some flower for their friend. For their कैसे होगा बेटा, सब्जेक्ट तो आपका सिंगुलर ही है. For his friends. Friend, okay? They bought some flowers yes, for his friend. क्यों अभिषेक, you tell. Yes, ma'am. Tell. Ma'am, they bought some flowers for his friend. Yes. My assistant sent. My assignment sent an email for me. Assistant है बेटा. My assistant sent an email for me. Okay. Komal. My assistant sent an email to me. Okay. कर लेंगे. Last है. Did anybody leave? Who will tell me? Akriti? Did anybody leave? Ratnesh? Did anybody leave? Yes, Akriti bol rahi. Akriti, tell. Did anybody leave the message wrong कर रही हूँ बेटा. ओके रत्नेश चल बेटा. मैम, डिड एनीबॉडी लीव अ मैसेज टू हर? डिड एनीबॉडी लीव अ मैसेज टू हर? यस, गुड. अभिषेक, डिड एनीबॉडी लीव अ मैसेज फ्रॉम हर्स टू हर्स? मतलब हर्ष को, मतलब क्या हर्ष को कोई मैसेज दे सकता है? तो यहाँ पे डिड एनीबॉडी लीव अ मैसेज टू हर्स. ओके, सो आई थिंक कर लेंगे. इट्स वेरी इजी एंड दिस इज वर्क फॉर टुडे. एक्सरसाइज नंबर 1, 2, 3 करिएगा. 4 भी करना, समझा देते हैं. फाइंड 5 वर्ब्स दैट समटाइम एक्ट्स एज इंट्रांसिटिव एंड समटाइम एज मोनो ट्रांसिटिव ड्राइड और ड्राई ट्रांसिटिव वर्ब. मेक सेंटेंसेस विद देम टू सो द डिफरेंसेस. मीन्स आपको ऐसे वर्ब फाइंड करना है जो कभी कभी इंट्रांसिटिव वर्ब के जैसे काम करते हैं, कभी कभी मोनो ट्रांसिटिव या डाई ट्रांसिटिव के जैसे भी वर्क करते हैं. इट्स वर्क फॉर टुमारो. कर लेंगे. एंड ऑल्सो यू हैव टू यूज दिस इन द सेंटेंसेस. राइटिंग जंक्शन बेटा, कल हमने वर्क समझा दिया था एंड हमने इसको होमवर्क भी दिया था. नाउ वी विल डिस्कस एक्सरसाइजेस फ्रॉम बुक सी, टॉपिक ग्रामर जंक्शन से ही. यस, ग्रामर जंक्शन में कंप्लीट द सेंटेंसेस यूजिंग द क्ल्यू इन ब्रैकेट्स. आल्सो आपको ब्रैकेट्स का क्ल्यू यूज करके सेंटेंस कंप्लीट करना है. फर्स्ट, डिड यू सेंड प्रिया द बुक? मतलब क्वेश्चन है, डिड यू सेंड प्रिया द बुक? आंसर, यस आई सेंट. क्या हो सकता है यहाँ पे? I sent it to her. है ना, मतलब मैंने इसे दिया उसके लिए, सेंड कर दिया. सो ये भी वेरी इजी है, कर लेंगे सभी. इट्स वर्क फॉर टुमारो, कल करना. एंड एक्सरसाइज नंबर 2,
rewrite the following sentences correctly. इसको आपको सही से राइट करना है. Can you tell me it? Can you correct it? इसको सही कर सकते हैं. Can you tell me it? Yes, ma'am. चला भी से. Yes, ma'am. Can you tell it to me? Yes. Can you tell it to me? Okay, Prachi. Ma'am, can you tell me it? नहीं. It can you tell me? It can you tell me? Muskan. Can you tell it to me? Can you tell it to me? Okay. Yes. Shreya, you tell. Ma'am, can you tell it to me? Okay. Next, I am looking forward to your reply. Please send me it. I'm looking forward to your reply. Please send me it. Who will tell me? Show me your hand. Gaurav. Ma'am, I am looking forward to your reply. Please send it to me. Please send it to me. Yes. Anurag? Anurag, aap kuch bhi nahi bol rahe. Beta, give your answer in the chat box, okay? Agar aap yahan pe network problem ho to. Adarsh, aap third C wala bataiye. Adarsh, she. Don't lose this. Will you promise to me? Ma'am, don't lose it. Will you to promise me? Abhishek? Don't lose this. Will you promised to me for this? Don't lose this. Will you promise to me? Okay, Muskan? Ma'am, don't lose this. Will you promise to me for it? Yeah, will you promise to me for it? मतलब don't lose this. इसको गायब मत करना. क्या इसकी promise आप उससे कर सकते हैं? करोगे? Will you promise to me to it? Okay? कर लेंगे? Yes. Next, I have bought for you this. I have brought for you this. Khushi. Akhilendra. I have bought for you. Yes, ma'am. Awaaz hi nahi aa rahi apki, kat kat kya rahi hai. Akhilendra, you tell. I have bought for you this. Shreya beta, you tell. On the mic. Ma'am, I brought this for you. I have brought this for you. Okay. Yes, ma'am. Okay, Muskan. I have brought this for you. Abhishek. I have bought this for you. Gaurav. I have bought this for you. मतलब यह मैं आपके लिए लाया हूँ. Okay, ठीक है. तो आप लास्ट भी देख लेते हैं. They have a lot of parents, Simran. They gave a lot of presents, Simran. They gave a lot of presents, Simran. Gaurav, you tell. They gave a lot of presents to Simran. Okay, yes, Muskan. Ma'am, they gave a lot of presents to Simran. Abhishek. They gave a lot of presents to Simran. Yes, Shreya. Ma'am, they gave a lot of presents to Simran.
Utkarsh. On the mic, Utkarsh. Ma'am, they gave a lot of presents to Simran. Urgent ni presents. They gave a lot of presents to Simran. Okay, Komal. Ma'am, they gave a lot of presents to Simran. Okay, Khushi. They gave a lot of presents to Simran. I think sabhi kar lenge ise. Very easy. Yes, ma'am. चलिए बेटा तो आज का सेशन एंड करते हैं इस ऑल द एक्सरसाइजेस फ्रॉम बुक सी टॉपिक ग्रामर जंक्शन यू हैव टू कंप्लीट टुमारो के एंड फ्रॉम बुक ए ऑल द एक्सरसाइजेस यू हैव टू डू टुडे ठीक है यस मैम यस मैम यस मैम हैव यू एनी प्रॉब्लम एनी कंफ्यूजन एनी टाइप ऑफ क्वेश्चंस नो मैम ओके बेटा सो गुड बाय टेक केयर एंड एंजॉय स्टडी Goodbye. Ma'am, goodbye. Goodbye. Goodbye.